जिंदगी में दुख कम है कि हेयर फॉल का दुख जो है बार बार वापस लौट के आ जाता है। आई एम सो स्ट्रगलिंग विद माई हेयर फॉल, इसीलिए मैंने सोचा आई ट्राई आउट आयुगा का 100% भृंगकेशम ऑयल। दिस इज मेड विद 100% भृंगराज एंड आंवला। भृंगराज में विटामिन ई, मैग्नीशियम, आयरन, विटामिन डी होता है जो कि आपके स्कैल्प को नरिश करता है और हेयर ग्रोथ को प्रमोट करता है। साथ ही आंवला जो है आपके हेयर लॉस और ग्रेइंग ऑफ हेयर को रिड्यूस करता है। तो इसको लगा के मैं 30 मिनट्स के लिए रखती हूँ एंड उसके बाद मैं सल्फेट फ्री शैम्पू यूज करती हूँ फ्रॉम द सेम रेंज, दैट इज आयुगा का 1% भृंगकेशम शैम्पू एंड 1% भृंगकेशम कंडीशनर। द गुड थिंग अबाउट आयुगा इज इवन दो दिस इज आयुर्वेदिक कि हमेशा अपनी कॉन्सेंट्रेशंस को डिस्क्लोज करते हैं। तो वंस आई एम डन वॉशिंग माई हेयर, मैं अपने बालों को सुखा लूंगी, एक सीरम लगा लूंगी